किसी भी मौसम की खांसी हो, सर्दियों वाली हो या सीजनल चेंज वाली, एक सिरप ऐसा बता रहा हूँ जो आपकी खांसी पे जड़ से काम करेगा। खांसी चाहे बच्चों को हो, जवान को हो या बूढ़े को हो, 10 ml सुबह शाम बस ये सिरप ले लो, खांसी हो जाएगी गायब। उस सिरप का नाम है अमृत तुलसी कफ सिरप, जो कि टोटली आयुर्वेदिक है। इससे आपको कोई साइड इफेक्ट भी नहीं होगा, नींद बिल्कुल नहीं आएगी और ये पूरी तरह से अल्कोहल फ्री है। इसमें तुलसी, अडूसा, मुलेठी, कंटकारी जैसी 25 जड़ी बूटियां हैं जो कि सूखी खांसी, बलगम वाली खांसी, पोल्यूशन से होने वाली खांसी, चाहे किसी भी प्रकार की खांसी हो, ये सभी पर काम करती है। आप इसको ऑर्डर कर सकते हो अमेज़न, फ्लिपकार्ट, ब्लिंकिट से, और साथ ही साथ ये अमृत तुलसी कफ सिरप आपके नजदीकी स्टोर में भी अवेलेबल है। तो आज ही ट्राई करें और रिजल्ट खुद देखें।